एक सफेद रंग का छोटा सा टॉनी कुत्ता घास पर बैठा हुआ है, जो बड़े खेलते हुए आंखों के साथ आसमान की ओर देख रहा है। एक छोटा लड़का पीले रंग की शर्ट पहने हुए हंसते हुए कुत्ते के लिए रंगीन रस्सी पकड़ रखा है। लड़का रस्सी को खींचते हुए कुत्ते को घास पर गोल घूमने के लिए प्रेरित कर रहा है, जबकि पेड़ों से सूरज की किरणें छनकर गिर रही हैं। लड़के के चेहरे पर खुशी की मुस्कान है जब वह अपने प्यारे साथी को खुश होकर दौड़ते हुए देखता है।